मध्य प्रदेश और राजस्थान में जिस जहरीली कफ सिरप को पीने से करीब 23 बच्चों की मौत हुई, उस कफ सिरप को फंगस वाले पानी से बनाकर प्लास्टिक के गंदे डिब्बों में रखा जाता है और फिर इसे गंदे और बदबूदार कपड़ों से छानकर बोतलों में भरा जाता है। इस बात का खुलासा जांच टीम के इंस्पेक्शन में हुआ है। रिपोर्ट में कंपनी में मिली 216 खामियों का जिक्र है। इनमें 23 क्रिटिकल हैं, जिस डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा में गड़बड़ी से बच्चों की मौत हुई थी, उसे जांचने की प्रक्रिया कंपनी के पास नहीं मिली। दवाओं के स्टोरेज के लिए तय तापमान भी मेंटेन नहीं मिला। जांच टीम को कंपनी में नीले रंग का गंदा ड्रम मिला। इसमें 50-60 लीटर सिरप सस्पेंशन था। सिरप में डालने के लिए शक्कर की चाशनी गैस स्टोव पर बनाई जा रही थी, जो नियमों के खिलाफ है। इतना ही नहीं, कोल्ड्रिफ्ट नाम की सिरप में जिस डाइथिलीन ग्लाइकॉल यानी DEG की लिमिट 0.1% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, वह लगभग 48.6% पाई गई। और तो और इस दवा को ब्लैकलिस्टेड होने के बावजूद सरकारी अस्पतालों में मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के तहत दिया जा रहा था। यह कलंक है और कोई भी सरकार इससे किसी भी कीमत पर पलड़ा नहीं झाड़ सकती। जहर बनाने वाली कंपनियों के सैंपल फेल हो जाने के बावजूद भी वो सरकारी आपूर्ति का हिस्सा कैसे हैं? इन निर्दोष बच्चों की हत्या का जिम्मेदार कौन है? किसकी जिम्मेवारी है? किसकी जवाबदेही है? इस पर आक्रोश क्यों नहीं? आखिर कब सरकारों को घेर कर सवाल पूछे जाएंगे? कब तक विश्वगुरु का फर्जी ढोल बजता रहेगा और सब चंगा सी कहकर इन मासूमों की हत्या पर भी चुप्पी साध ली जाएगी?